जब कंक्रीट डाला जाता है तो लोग सोचते हैं कि उसमें वाइब्रेटर डालना बस एक फॉर्मेलिटी है, पर असल बात कुछ और ही है। देखो, जब कंक्रीट डालते हैं तो उसके अंदर छोटी छोटी हवा के बुलबुले बन जाते हैं जो अंदर ही चिपक जाते हैं। ये एयर बबल्स बिल्डिंग की स्ट्रेंथ कम कर देते हैं, लेकिन जब वाइब्रेटर का यूज होता है तो उसकी पतली ट्यूब कंक्रीट के अंदर जाकर सारे एयर बबल्स को निकाल देती है। इससे कंक्रीट सॉलिड और कॉम्पैक्ट हो जाता है और बिल्डिंग बन जाती है ज्यादा मजबूत। जो लोग कहते हैं कि पहले बिना वाइब्रेटर के भी बिल्डिंग बनती थी, उन्हें ये समझना चाहिए कि टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी है और अब क्वालिटी भी इम्प्रूव होती है। जब कंक्रीट